हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर छाबड़ा आज आपसे डिस्कस करूंगा ऑरिकुलर प्रोटोकॉल फॉर कफ कोल्ड। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा अक्सर आदमी को खांसी, जुकाम, गला खराब ऐसी प्रॉब्लम होती रहती है। सर्दियों में बहुत कॉमन है, सीजन चेंज होता है बहुत कॉमन होता है, या किसी को लंबा फीवर हो जाए उसके बाद भी ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। उसके लिए हम क्या प्रोटोकॉल लगाएंगे? फ्रेंड्स, एक सूखी खांसी होना अलग चीज़ है, बलगम वाला अलग चीज है। और ये मगर आज जो मेरा मेन या दमा ये अलग चीज है। आज मेरा मेन फोकस ड्राई कफ की तरफ है, मगर मैं कुछ इंडिकेशंस आपको एस्थमा अगर होगा साथ में उसके भी दे दूंगा, और बलगम वाली खांसी उसके भी ट्रीटमेंट, उसके लिए भी कुछ प्रोटोकॉल के पॉइंट्स मैं दूंगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने आप एक ट्रिक बता रखी है लर्न करने के लिए, लॉस से बचें। ये ट्रिक लर्न कर लेंगे, आपको सारा सीक्वेंस लर्न होगा। हर वीडियो में ये बात बताता हूं, लॉस से बचें। लॉस मीन्स एल मीन्स लोकल पॉइंट, ओ मीन्स ऑर्गन, एस मीन्स स्पाइन पॉइंट, सेकेंड एस मीन्स सब कॉर्टेक्स, बी मीन्स ब्रेन, सी एच मीन्स चक्रा, एच मीन्स हेलिक्स, और ई फॉर एलिमेंट, और एस मीन्स स्पेशल पॉइंट, और ई फॉर एक्सपीरियंस पॉइंट। तो आप ये एक बार इस सीक्वेंस लर्न कर लेंगे, आप कोई पॉइंट भूलेगा नहीं, अपने आप भूला हुआ पॉइंट वो भी अपने आप आपको याद आने लग जाएगा। सबसे पहले लोकल पॉइंट क्या है? आपको जुकाम हो रहा है, ऑब्वियसली लोकल पॉइंट क्या होगा? आप एक्सटर्नल नोज, इंटरनल नोज। तो एक्सटर्नल नोज, इंटरनल नोज की बात करें फ्रेंड्स, ये हमारा ट्रैगस था। ट्रैगस के यहाँ जो एक चोंच बनती, पीक बनती है, यहाँ पर इसको बोलेंगे एक्सटर्नल नोज। और ये अगर यहाँ इसको मिलाएंगे एड्रिनल ग्लैंड के साथ, या इंटरनल नोज, एक्सटर्नल नोज और इंटरनल नोज, दो पॉइंट ये हो गए। और तीसरा पॉइंट आ जाएगा थ्रोट। अगर आपके थ्रोट में भी इन्फेक्शन है तो आप थ्रोट भी लगाएंगे, अगर नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। थ्रोट की पोजीशन ये है फ्रेंड्स, ये एंटीलिक्स है। एंटीलिक्स के अंदर यहाँ थायराइड होता है, थायराइड के बाद ये थ्रोट है, थायराइड के बाद यहाँ थायराइड होता है, ये थ्रोट है। नेक्स्ट आता है फ्रेंड्स ऑर्गन्स। आपको मालूम है अगर खांसी है तो मेन ऑर्गन क्या होगा? लंग और साथ में लार्ज इंटेस्टाइन। क्रोनिक है लंग और एक्यूट है तो लार्ज इंटेस्टाइन, आप दोनों भी लगा सकते हैं। लंग की फ्रेंड्स लोकेशन आपको ये मालूम ही है, ये केवम कोंचा के अंदर नीचे, यहाँ एंटीटैगस के नीचे जाएंगे, या थैलेमस था, थैलेमस साथ ये है लंग। और लार्ज इंटेस्टाइन फ्रेंड्स आपको मालूम है सिम्बा कोंचा में, यहां पर पॉइंट आएगा, यहाँ स्टोमक था, ड्यूडेनम, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज, यहां आ जाएगा लार्ज इंटेस्टाइन। और फ्रेंड्स फिर बात करें स्पाइन पॉइंट्स। लंग का स्पाइन पॉइंट है T3। T3 ये सारा थोरैक्सिक था एरिया था, ये T3 हो गया लंग का स्पाइन पॉइंट। और लार्ज इंटेस्टाइन के L1 L2, L1 लंग यहां चालू होता है, L1 L2 मैंने दो पॉइंट लगाए हैं, ये पॉइंट आपके लंग के स्पाइन, सॉरी लार्ज इंटेस्टाइन के स्पाइन पॉइंट्स। और नेक्स्ट बात आती है सबकोटेक्स की। इसमें वेस्कुलर सबकोटेक्स लगेगा। ब्लेड से, नर्वस से रिलेटेड कोई चीज नहीं है, डाइजेशन से रिलेटेड कोई चीज नहीं है, वेस्कुलर सप्लाई में हिंड्रेंस है, तो वेस्कुलर सप्लाई का ये पॉइंट है फ्रेंड्स एंटीटैगस के अंदर, आपको इसका पॉइंट मालूम ही है। तो फ्रेंड्स, मैं ऑरिकुलर का प्रोटोकॉल बताने से पहले कुछ बेसिक बातें डिस्कस करना चाहूंगा जो हर ट्रीटमेंट में यूज होंगी। फ्रेंड्स, हम ऐसे ऑरिकुलर सीड्स आते हैं मार्केट में, आप इन सीड्स को लगाते हैं। इन सीड्स को जिम्मी की मदद से यहाँ से सीड को उतार लेंगे, और जहां भी लगाना है, जहां भी हम डिस्कस करेंगे, मान लीजिए मैंने यहाँ लगाना है तो इसको यहाँ ऐसे प्रेस कर देंगे, ये लग जाएगा। स्किन कलर का है, दिखता नहीं है, और आमतौर पे 5 से 7 दिन तक आराम से लगा रहता है। उसके बाद आप इसको बदल देंगे। आप जिस दिन बदलना है, पेशेंट को बोलना जिस दिन बदलना है, उससे पहले एक रात को इसको उतार दें, और मान लो कान पे लगाया उसको हल्की से मसाज करें, ऑयल से मसाज करें, ताकि उसका पुराना इफेक्ट खत्म हो जाए और फ्रेश सीड लगाने लायक हो जाए। फ्रेंड्स, ये था ऑरिकुलर सीड्स के बारे में। फ्रेंड्स, ऐसी एक नीडल्स भी आती हैं, ऑरिकुलर नीडल्स आती हैं, आप मार्केट से ले सकते हैं। ऑरिकुलर नीडल्स हैं, उसके अंदर इस तरह की नीडल्स निकलेंगे, इस तरह के पैकेट निकलेंगे, और पैकेट में इस तरह के नीडल हैं,
और आपको मैं एक नीडल निकाल के दिखाता हूं। ऐसी नीडल होती हैं, आप इसको, एक शाफ्ट है, आगे नीडल लगी हुई है, आप जहां लगाना चाहें लगा सकते हैं। मान लिया आप यहां लगाना है, आप इसको यहां पर ऐसे लगा सकते हैं, मगर ये आप तभी लगाएंगे जब आपको इसकी का एक्सपीरियंस होगा, इसका प्रैक्टिकल आपने किया होगा या इसको सीखा होगा। तो फ्रेंड्स, इसमें ब्रेन का कोई पॉइंट नहीं है। फिर बात आती चक्रा। चक्रा में थर्ड आई चक्रा, क्योंकि नोज की प्रॉब्लम है और पांचों सेंस, आंख, नाक, कान, ये सारे सेंसेस हैं, इसमें आते हैं थर्ड आई चक्रा में। और थर्ड आई चक्रा होता है एंडोक्राइन। एंडोक्राइन फ्रेंड्स, ये इंटरट्रेजिक नोच है, इसके अंदर ये पॉइंट है, ये है थर्ड आई चक्रा यानी एंडोक्राइन। और फिर नेक्स्ट आता है थ्रोट चक्रा, क्योंकि गले में भी अगर आपकी प्रॉब्लम है तो थ्रोट चक्रा भी लेना पड़ेगा। और थ्रोट चक्रा होता है पैरोटिड। एंटीटैगस में ओवरी था, ये ब्रेन स्टेम है, ये ओवरी है, ये ब्रेन स्टेम है, मिडिल पॉइंट है पैरोटिड, आप ये पॉइंट लेंगे, ये हो गया आपका थ्रोट चक्रा। फ्रेंड्स, फिर बात आती है हेलिक्स की। हेलिक्स में हमने क्या करना है, किस चीज को कवर करना है, नोज को और लंग्स को। नोज और लंग्स, अगर यहां पर ये हेलिक्स 4 है, यहां नोज भी कवर हो जाएगा, इस एरिया में ये हेलिक्स 4 का एरिया है, नोज भी कवर हो जाएगा और लंग भी कवर हो जाएगा हेलिक्स 4 में। आप, ये हेलिक्स 4 है आपका। फ्रेंड्स, फिर बात आती है एलिमेंट की। सबसे पहले अर्थ एलिमेंट, रूट चक्रा, कि आपने स्टेबिलिटी देनी है, खांस खांस का आदमी परेशान हो जाता है, उस स्टेबिलिटी देने के लिए अर्थ एलिमेंट है, रूट चक्रा है। और उसको सिंपैथेटिक, ये सिंपैथेटिक, यहाँ ये सिंपैथेटिक ये देंगे या ये देंगे, ये इंफीरियर डेलिक्स एंड का पॉइंट है सिंपैथेटिक, और बाहर का एक्शन सिंपैथेटिक, इन दोनों में जो भी आप चाहें एक दे सकते हैं। और एक विंड एलिमेंट, उसको बहुत विंड की ज्यादा, विंड एक्सेस है, विंड की कमी, विंड को एक्सेस रोकने के लिए हम चेस्ट देंगे। ये स्टोमक का एरिया था, स्टोमक के सामने ये जाएंगे, ये फ्रेंड्स ये पॉइंट है चेस्ट। अब बात करें स्पेशल पॉइंट की, हम खांसी को घटाना चाहते हैं, कम करना चाहते हैं, हम शेन में लगाना पड़ेगा। इसकी लोकेशन फ्रेंड्स आपको मालूम ही होगी। फ्रेंड्स, फिर आए, क्योंकि ये एलर्जी की वजह से, एलर्जी पॉइंट, ये फ्रेंड्स स्कैफोइड फोसा था, ये एल्बो था, सॉरी रिस्ट था, ये फिंगर था, इन दोनों के बीच में ये एलर्जी पॉइंट भी आप लगाएंगे। फ्रेंड्स, एक एलर्जी कम करने एक पॉइंट और होता है एंटी हिस्टामिन पॉइंट। ट्रायंगुलर फोसा में ये एडनेक्सा था और यहाँ सर्विक्स था, एडनेक्सा और सर्विक्स के बीच में एक होता पॉइंट एंटी हिस्टामिन पॉइंट, इसका काम भी एलर्जी को कम करने का होता है। और फ्रेंड्स, अब बारी आती है एक्सपीरियंस पॉइंट, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। जब आदमी को कफ होगा, ट्रैकिया और ब्रोंकस भी इन्फेक्टेड होंगे, लंग तो होगा ही होगा, लंग तो हमने बोला ही लगा होगा, साथ में ट्रैकिया और ब्रोंकस। ट्रैकिया और ब्रोंकस कहां पर है, ट्रैकिया जो आपका ईयर का होल है, ये ट्रैकिया है और ये ब्रोंकस है, और ये फ्रेंड्स ये लंग था। ट्रैकिया, ब्रोंकस, लंग्स तीन हो जाएंगे। और अगर पेशेंट को एस्थमा है तो स्टॉप एस्थमा भी आप लगाएंगे। स्टॉप एस्थमा ये आएगा, ये एंटीट्रैगस था, एंटीट्रैगस में ये पैरोटिड था, और यहां पर आएगा स्टॉप एस्थमा, नीचे स्टॉप एस्थमा का पॉइंट आप लगाएंगे। फ्रेंड्स, ये थे पॉइंट कफ कोल्ड के, आप ये पॉइंट लगाएं और पहली सिटिंग में ही आपको डिफरेंशियल रिजल्ट्स दिखने लग जाएंगे। अगर क्रोनिक है तो आपको कुछ दिन आपको ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। आज बस इतना ही। थैंक यू वेरी मच।